तो बच्चों हम जेसीबी को लेके आज इस पार से उस पार जाने वाले हैं। तो जैसे इस पार जाएगा नहीं क्योंकि पानी काफ़ी ज़्यादा है, तो हमको इसको तैरा के ले जाना होगा। नाव बनाने के लिए हमें एक सामान लेके आए हैं और हम इसको थर्माकोल की वजह से इसको बांध के इसको हम नाव बनाएंगे। उसके बाद हम इससे उस पार लेके जाएंगे, इस पार से उस पार, ताकि उस पार हम काम कर सके। तो चलिए हम पहले नाव बनाते हैं, फिर उसके बाद जेसीबी को उसके ऊपर रखते हैं बांध करके। उसके बाद उस पार ये रहा हमारा एक, और दूसरा ये दोनों को हम ज्वाइन करेंगे। ज्वाइन करने के बाद इसको हम नाव के शक्ल में लेके जाएंगे उस पार। तो चलिए हम इसको पहले बांध देते हैं एक रस्सी से जरिए से। उसके बाद हम इस पर सवार करेंगे जेसीबी को और फिर इस पार से उस पार लेके जाएंगे। तो बने रहिए हम वीडियो में, और हम जब तक इसको करते हैं मुकम्मल। ये हो गया मेरा तैयार। अब इसके ऊपर हम जेसीबी लगेंगे, इस तरीके से जेसीबी रखेंगे और हमारा गाड़ी हो गया तैयार। और हम इसको लेके जाएंगे उस पार, और एक हम रस्सी से इसको बांध देते हैं ताकि छूटे ना हमारा कुछ। चलिए रेडी हो गया है। अब हम इसको लेके चलते हैं पानी में, और उसके बाद करेंगे हम इसकी पहले जांच। देखिए पानी में तैराकी ये करने शुरू कर दिया है तैरना। अब इसको हम जेसीबी को इसके ऊपर चढ़ाएंगे। तो हमें इसको बनाना होगा यहाँ उस पर चढ़ाने के लिए। यहाँ पे पहले हमें एक ढाल, ताकि जेसीबी को आसानी से चढ़ा सके। तो लीजिए ये बन रहा है एक यहाँ पे बोर्ड, जहाँ से हम इसको जेसीबी को इसके ऊपर रखेंगे। तो ये आ गया हमारे यहाँ नाव। अब लाते हैं हम जेसीबी को ऊपर से। तो चलिए देखते रहिए वीडियो को, किस तरह से हम इसको हम ऊपर से नीचे ले जाएंगे। तो चलिए हम जेसीबी को लेके आ रहे हैं अब वहाँ जहाँ से हम ले जाएंगे इसको। तो चलिए जेसीबी अब अपनी जगह से दूसरी जगह, तो किस तरह से हम इसको ऊपर चढ़ा रहे हैं। तो ये रहा हमारी जेसीबी, ऊपर हो गया ये। अब हम इसको करने जा रहे हैं नदी के इस किनारे से उस किनारे। तो हो गया तैयार। तो चलिए देखते हैं कि हमारे जो काम जो है अब हुआ कि नहीं। ये लग रहा है कि हमारा मेहनत रंग लेके आ गया है। अब हम लेके जा रहे हैं इसको। तो चलिए बच्चों वीडियो में बने रहिए हमारे साथ। वाह।